हाय फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल एसके सोनू टेक वर्ल्ड में। तो दोस्तों, आप लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ी खबर है। अगर आप अपने शहर से दूसरे शहर यानी कि दिल्ली, पंजाब, लुधियाना, हरियाणा कहीं भी जाना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि अभी अभी रेलवे ने 30 ट्रेन को 2 महीने के लिए किया बंद। तो आपको इस वीडियो में बताऊंगा वो कौन कौन सी ट्रेन है जिसको रेलवे ने बंद कर दिया है। तो वीडियो को पूरा देखें ताकि आपका सारा डाउट क्लियर हो सके। तो अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे लाल बटन को दबाकर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और घंटी को दबाएं ताकि और भी आपको नई नई जानकारी मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। घने कोहरे का प्रकोप तो अभी शुरू नहीं हुआ है, लेकिन यात्रियों के सफर पर धुंध छाने लगी है। इस मौसम में सुरक्षित रेल परिचालन की दुहाई देकर रेल प्रशासन ने 30 ट्रेन को अगले 2 माह तक रद्द करने का फैसला कर लिया है। वहीं कई महत्वपूर्ण ट्रेनों के फेरे घटाए जा रहे हैं। इसी तरह से कई ट्रेनें परिवर्तन मार्ग से चलेगी। इससे आने वाले दिनों में आरक्षण कराकर यात्रा की तैयारी कर रहे लोगों की परेशानी बढ़ गई है। उन्हें अन्य विकल्पों पर ध्यान देना होगा। तो आपको बता दूं कि इस बार भी 13 दिसंबर से अगले वर्ष 15 फरवरी तक 30 ट्रेन को निरस्त करने का फैसला लिया गया है। मौसम बिगड़ने पर रद्द होने वाली ट्रेनों की संख्या बढ़ भी सकती है। तो चलिए आपको बता दें कि वो कौन कौन से ट्रेन है जिनको रद्द कर दिया गया है। तो 1 नंबर में है अमृतसर गोरखपुर जनसाधारण एक्सप्रेस। 2 नंबर में है नई दिल्ली रोहतक इंटरसिटी एक्सप्रेस। 3 नंबर में है लिच्छवी एक्सप्रेस। 4 नंबर में है आगरा कैंट नई दिल्ली इंटरसिटी एक्सप्रेस। 5 नंबर में है नई दिल्ली मालदा टाउन न्यू फरक्का एक्सप्रेस। आगे है जयनगर अमृतसर शहीद एक्सप्रेस, सहरसा अमृतसर जन सेवा एक्सप्रेस, दानापुर आनंद विहार झारखंड स्वर्ण जयंती एक्सप्रेस, सियालदह आनंद विहार एक्सप्रेस। आगे और जान लेते हैं और कुछ ट्रेन है। लखनऊ आनंद विहार डबल डेकर एक्सप्रेस। तो ये ट्रेन रही जिनको पूरी तरह से रद्द कर दिया गया है। और आगे जानेंगे वो कौन कौन सी ट्रेन है जिनके फेरों में कमी किया गया है। तो उसमें 1 नंबर में है संपूर्ण क्रांति एक्सप्रेस, महाबोधि एक्सप्रेस, स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस, गंगा सतलज एक्सप्रेस, पटना कोटा एक्सप्रेस, अमृतसर दरभंगा जननायक एक्सप्रेस, न्यू दिल्ली जबलपुर श्रीधाम एक्सप्रेस, भागलपुर गरीब रथ कैफियत एक्सप्रेस, हिमगिरी एक्सप्रेस, अमृतसर मेल, जम्मू तवी कोलकाता एक्सप्रेस, गोरखपुर हमसफर एक्सप्रेस। तो दोस्तों, आपको बता दूं कि चंपारण हमसफर एक्सप्रेस सप्ताह में 1 दिन नहीं चलेगी। वहीं महानंदा एक्सप्रेस सप्ताह में सिर्फ 3 दिन चलाने का फैसला किया है। तो दोस्तों, आप लोगों को एक बार फिर बता दो कि अगर आप अपने शहर से दूसरे शहर कहीं जाना चाहते हैं तो पहले आप चेक कर ले कि आपका ट्रेन जा रही है या नहीं जा रही है, या आपका ट्रेन कब कब जा रही है, क्योंकि कुछ ट्रेनों को फेरों में कमी किया गया है और बहुत से ट्रेन है जिनको तो रद्द तो कर ही दिया गया है। तो दोस्तों, एक बार आपको मैं फिर बता दूं कि आप जरूर चेक कर लें। तो दोस्तों, अगर यह मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों में शेयर जरूर कर दें ताकि वो भी जान सके और अपनी टिकट दूसरे ट्रेन में कंफर्म करा सके। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।